अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अज़ीम महमूद और आप देख रहे हैं मिस्टर इंजीनियर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिमोट को ठीक करने का तरीक़ाकार सीखेंगे। आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर आपके रिमोट के कुछ बटन काम नहीं कर रहे तो उसे कैसे रिपेयर किया जा सकता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों, रिमोट के ऊपर मैं पहले भी 2 से 3 वीडियोस बना चुका हूं कि रिमोट को कैसे ठीक किया जाता है। अगर आप हमारे न्यू व्यूअर्स हैं तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूंगा कि आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लें। तो आज का जो मसला है इस रिमोट में वो ये है कि इसके अंदर कुछ बटन जो हैं वो काम नहीं कर रहे। जैसे ये वॉल्यूम अप वगैरह, पावर का बटन हो गया, ये भी बिल्कुल काम नहीं कर रहा। बकाया इसके अंदर तकरीबन बाकी सारे काम कर रहे हैं, पावर वाला नहीं कर रहा और कुछ बटन है वो नहीं कर रहे, चैनल वगैरह वाला। तो चले हम इसके खोल कर देखते हैं कि इसे कैसे रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले इसके सेल्स जो हैं आप उन्हें बाहर निकाल लें। सेल्स को बाहर निकालने के बाद आप लोगों ने इसको खोलना है। तो इसको खोलने का तरीकाकार मैं पहले भी बता चुका हूँ। किसी भी टेस्टर के साथ या स्क्रू ड्राइवर के साथ, जो कि फ्लैट स्क्रू ड्राइवर हो, उसके ज़रिए आप इसे बड़ी ही आसानी के साथ खोल सकते हैं। बस ज़ोर आजमाई ना करें। इसके अंदर लॉक्स होते हैं, आपने उन लॉक्स को खोलना होता है। ऐसे इंसर्ट करें इसके अंदर स्क्रू ड्राइवर को और इसे ऐसे खोलते जाएं। ये देखें। चले मैं इसे ज़रा तसल्ली के साथ खोल लेता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। वेल जी, तो दोस्तों रिमोट तो खुल गया है। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने की कि इसके अंदर मसला क्या है। तो ज़रा मैं जूम करके आप लोगों को फोकस करने की कोशिश करता हूँ कि कौन सी जगह पर फॉल्ट है। आप लोग ये देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हल्का हल्का पानी सा नज़र आ रहा है। इस जगह पर ये टोटली यहाँ पर आपको पानी पानी सा नज़र आ रहा है। और ये पावर बटन के ऊपर भी थोड़ा सा ये इसके अंदर कार्बन सी आ गई है इसके ऊपर। तो इस यही वजह होती है, मेन रीज़न ही इसकी ये होती है कि इसके ऊपर कार्बन जम जाती है। और ये पसीने की वजह से अक्सर औकात बच्चे रिमोट को मुंह में डाल लेते हैं, उस वजह से भी ऐसा हो जाता है। और आप इसके कीपैड के ऊपर देखेंगे, इसका कीपैड जो ब्लैक जहाँ यहाँ आपको नज़र आ रहा है ना, ये पावर का बटन इसी वजह से काम नहीं कर रहा था। और इसके ऊपर भी पानी पानी सा नज़र आ रहा है। तो यह अक्सर गर्मी में रिमोट पड़ा रहने की वजह से ऐसा होता है, या रिमोट पानी में गिर जाने की वजह से ऐसा होता है। तो चले मैं इसे ज़रा किसी कपड़े के साथ मैं इसे वॉश कर लेता हूँ। कपड़े के साथ वॉश करने के लिए आपने बस कुछ भी नहीं लगाना, ना कोई पेट्रोल लगाना है, ना कोई डीज़ल लगाना है। बस ऐसे ही आराम के साथ इसे साफ़ करते जाएं और इसे खुश कर लें। ये देखिए कितनी ज़्यादा कार्बन इसके ऊपर अटकी हुई थी। जो बटन नहीं काम कर रहे उसके ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा इसे पॉलिश करें, जिस तरह पॉलिश की जाती है जूतों को, उसी तरह आप यहाँ पर भी पॉलिश करें। और इसके ऊपर जितनी भी आपको नमी नज़र आ रही है, जितना भी पानी या डैमेज नज़र आ रहा है, आप उसे साफ़ कर दें। ये देखिए अब काफ़ी हद तक ये बेहतर हो चुका है। और मैं ज़रा तसल्ली के साथ इसके ये कीपैड को भी साफ़ कर लेता हूँ। इसे दोबारा से आराम के साथ पूरे बोर्ड को मैं साफ़ करता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। वेल जी, तो दोस्तों रिमोट को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर दिया। आप लोग ये देख सकते हैं इसके अंदर जितना भी डस्ट वगैरह, कार्बन और वो पानी नुमा कोई चीज़ लगी हुई थी, मैंने उसको भी क्लीन कर दिया है। और जो रेड कलर के बटन के ऊपर वो ब्लैक कलर की वो कोडिंग जो है वो लगी हुई थी, उसे भी मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया। अब बारी आती है इसको फ़िट करके फ़ाइनल टेस्ट करने की कि आया हमने इतनी एफ़र्ट की है तो हमारा रिमोट ठीक हुआ है कि नहीं। तो मैं इसे ज़रा फिट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं इसके अंदर जो इसकी बैटरीज़ हैं, जिसे हम सेल बोलते हैं, उसे मैं इंसर्ट कर देता हूँ। ठीक है। और अब हम इसे फाइनल टेस्ट करते हैं। ये देखें आप लोगों के सामने ये चल रहे हैं। अब पावर का नहीं चल रहा था। आप लोग ये देखें, ये मैंने पावर वाला ही दबाया हुआ है और ये ठीक तरह से काम करना शुरू हो गया है। ये मैं आप लोगों के सामने ज़रा करना चाहता हूँ ताकि कोई बंदा ये ना कहे कि ये चीटिंग कर रहा है। ये देखें आप लोगों के सामने पावर बटन को ही मैंने प्रेस किया है और वो अच्छी तरह से काम करना शुरू हो गया है। इसके अलावा वॉल्यूम का बटन नहीं काम कर रहा था, ये भी दोनों काम करना शुरू हो गया। चैनल का नहीं कर रहा था, ये भी काम करना शुरू हो गया। और बाकी जितने बटन थे वो भी काम करना शुरू हो गए हैं। तो इसकी जो मेन रीज़न है ख़राब होने की वो यही होती है कि इसके अंदर कार्बन आ जाता है या इसके अंदर पानी के ज़र्रात जाने की वजह से ये बंद हो जाते हैं इसके बटन्स। सो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मकसद ही मेरा ये था कि काफ़ी ज़्यादा दोस्त मुझे ये कह रहे थे कि हमारे रिमोट के हाफ बटन काम करते हैं या कुछ बटन काम नहीं करते। तो उनका हल बताया जाए। ये वीडियो स्पेशली उन दोस्तों के लिए थी ताकि उनको पता चल सके कि क्या रीज़न होती है कि
ये रिमोट काम करना बंद कर देता है। अब आप लोग ये देखें, जिस टॉवल से मैंने इसे साफ़ किया उसके ऊपर आप इसका डस्ट देख सकते हैं, कितना ज़्यादा कार्बन था इसके अंदर, इसी वजह से ये रिमोट काम नहीं कर रहा था। सो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये मेरा छोटा सा टोटका पसंद आया। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूंगा कि आप हमारे चैनल मिस्टर इंजीनियर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन नज़र आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो के लास्ट पर आपको मेरा फेस नज़र आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।